समझे भी कह रहे हैं यार किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं वो, अगर किसी बंदे का हाथ पड़ता है, किसी बंदे के साथ उसका तल्लक है, कि वो ये काम करवा सकता है, वो क्यों चुप है, वो किस वजह से चुप है? तो इस तरह का लाइसेंस ओपन कराने के लिए आप सबकी मदद की ज़रूरत है मेरे भाई। मदद किस तरह? पैसों के हवाले से मदद नहीं माँग रहे। मेरे भाई राजा साहब से आज बात हुई है जी लाइसेंस के बारे में, वो काफ़ी संजीदा है इस टॉपिक को लेकर। आज मैंने अपने ग्रुप में मैसेज किया जी फलाँ मैंने फलाँ बंदे के साथ जो है ना राब्ता करवाया जाए जिस बंदे का उसके साथ तल्लक है। तो उनसे मैंने भी रिक्वेस्ट की क्योंकि मेरे जो लास्ट मैंने वीडियो अपलोड की थी उसके नीचे काफ़ी भाई हैं उन्होंने नीचे कमेंट करके बताया जी मेरा फलाँ तल्लक वाला है, फलाँ तल्लक वाला है। तो मैंने राजा साहब से इस बारे में डिस्कस किया, वो कहते हैं ठीक है जी, एक बंदे का तल्लक है, किसी वज़रा के साथ, किसी एमएनए, एमपीए किसी के साथ आपका तल्लक है, आप उनके साथ आप मीटिंग तो ऑर्गेनाइज़ करा सकते हैं ना। राजा साहब हो गए या आप या ऐसा बंदा सवाल करता है, तो उसका अच्छे और पॉज़िटिव तरीके से जवाब देना है। पढ़े-लिखे जो हमारे जो शायकीन हैं या हमारे जो पुराने शायकीन हैं, जो बेहतर तरीके से इसका जवाब दे सकते हैं, वो भी राब्ता करें। और जिसका हाथ पड़ता है, सदर ज़रदारी तक अगर वो खुद बात कर सकता है, वो बात करके मेरे साथ शेयर करे। या अगर वो बात नहीं कर सकता हो तो वो टाइम ले ले। किसी भी वज़रा के साथ अगर किसी बंदे का कोई तल्लक है तो वो मेरे भाई वो टाइम ले ले, सिर्फ़ और सिर्फ़ 5 1 मिनट, 4 से 5 मिनट का टाइम लें। अब ये कह रहे हैं कि फेडरल के हो जाएँ या पंजाब के हो जाएँ, कोई भी अच्छी पावर वाला सीट अपने इलाके का एमएनए, एमपीए किसी के साथ भी ये हर जगह जाने को तैयार है। अगर वो उनके ऑफ़िस इस्लामाबाद के अंदर है तो वेल एंड गुड, यहाँ पर भी जो है ना हमारे जो सीनियर शायकीन है वो यहाँ पर मौजूद होंगे, पहुँच जाएँगे। आप लोगों ने जिसका जिधर हाथ पड़ता है वो मेरे भाई वो नंबर मैं अपना जो दे रहा हूँ 0337 077 555588।